प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी सरकार की तमाम उपलब्धियां गिनाई। इस दौरान प्रधानमंत्री ने बताया कि कैसे सरकार ने अपनी योजनाओं के माध्यम से समाज के निचले और मध्यम वर्ग के तबके का जीवन आसान किया। उन्होंने युवाओं द्वारा चलाए जा रहे स्टार्टअप्स का जिक्र करते हुए कहा कि 10 साल पहले तक कुछ 100 ही स्टार्टअप्स होते थे और आज करीब 100 लाख रजिस्टर्ड स्टार्टअप्स हैं जो देश के 600 से अधिक ज्यादा जिलों में फैले हैं और टियर 2, टियर 3 शहरों के नौजवान स्टार्टअप क्रांति की अगुवाई कर रहे हैं। बता दें कि पीएम मोदी ने अगले 5 साल के लिए सरकार की योजनाओं को सामने रखा और 5 साल के 13 प्लान लोगों के सामने रखा। पीएम मोदी ने कहा कि ये चुनाव का समय है, हमारी विपक्ष के साथी भी कागजों पर सपने बुनने में लगे हैं। मोदी सपनों से आगे संकल्प लेकर चलता है। अगले 5 साल के प्लान गिनाते हुए पीएम मोदी ने कहा, पहला, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आने वाले 5 वर्ष भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाने वाले होंगे। दूसरा, आने वाले 5 साल इन अनसर्टेन वर्ल्ड के लिए एक स्थिर, समर्थ और सशक्त भारत की गारंटी के होंगे। तीसरा, आने वाले 5 साल भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर को एक नई ऊंचाई देने वाले होंगे। चौथा, आने वाले 5 साल भारतीय रेल के कायाकल्प के होंगे। पांचवा, आने वाले 5 साल बुलेट ट्रेन से लेकर वंदे भारत ट्रेन के विस्तार के होंगे। छठा, आने वाले 5 साल वाटरवे के अभूतपूर्व इस्तेमाल के होंगे। सातवां, आने वाले 5 साल में आप भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट को नया रिकॉर्ड बनाते हुए देखेंगे। आठवां, आने वाले 5 साल में आप भारत के स्पेस सेक्टर की एक नई उड़ान देखेंगे, गगनयान की सफलता देखेंगे। नौवां, आने वाले 5 साल में आप देश के युवाओं के लिए नए सेक्टर के उदय देखेंगे। 10वां, आने वाले 5 साल में आप भारत की सोलर पावर को घर घर में पहुंचता हुआ देखेंगे। 11वां, आने वाले 5 साल में आप भारत इलेक्ट्रिक व्हीकल की मैन्युफैक्चरिंग में रिकॉर्ड वृद्धि देखेंगे। 12वां, आने वाले 5 साल में आप सेमीकंडक्टर मिशन, हाइड्रोजन मिशन का जमीन पर प्रभाव देखेंगे। 13वां, आने वाले 5 साल में आप निर्णायक नीतियां बनते और निर्णायक फैसले होते हुए देखेंगे। पीएम मोदी ने कहा कि वह इन संकल्पों की सिद्धि के लिए बहुत पहले काम कर चुके हैं। उन्होंने कहा, मैं इंडिया टुडे के कॉन्क्लेव में फिर आऊंगा, इन संकल्पों पर विस्तार से बात करूंगा।